व्यूवर क्या हाल है? ठीक ठाक है। मैं मोहम्मद तनवीर तो सर यूट्यूब चैनल तनवीर हो रहा। आज तो आपको दिखाने पे हैं कि रेत वगैरह किमें चांद ट्रालियां वाले दरिया तो वो तो अब दिखाने हैं कि और लोड किमें थी उन्होंने ट्राली के विच किहड़े तरीके लोड करें मशीनी के जरिए और ट्रालियां वगैरह लगियां खड़ियां और रेत भरीनी भी और तो अब दिखाने हैं सारा कुछ सामने ट्रालियां खड़ियां पीछे एक ट्रालियां कुछ एक खड़ियां एक दो अगते वेने दिखाने तो आपको सामने रेत भरी जी ट्रालियां दे। ओ ओ सरदार साहब साकू क्या तू सब बैठे हुए? हाँ साकू समझ सुनाने नहीं आया था कौन बैठे? अच्छा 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 ओ सही सही सरदार साहब ठीक है जबरदस्त। कितनी मीठी रेत चंदे पे आज उस्ताद दीन मंदी। अच्छा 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 ठीक है जबरदस्त है वो दिखे ने वीडियो बनाने की रेत की चौदी है दरिया दो तो ठीक है ना इतना क्यों खड़ी खड़ी ट्रालियां दे ओ आसी वाल ओ भरी ना पे ओ भरी थी आसन वाले नंबर बार अच्छा अच्छा चलो अब तो दिखे कोई पठान है में कौन है गड्डी वाला कौन है ना वो गड्डी रेत अच्छा अच्छा क्या हाल सही भाईजान ठीक है वे सामने जिथे भी रेत भरी ट्रालियां खड़ियां ये ट्रालियां वो भरी ते आसन उडू तो वापसी वाल डे सन जाए ना थोड़ी रस्ते का मसला है एक खड़ी थी एक खड़ी थी वो आसन भरी थे वाले वाल भरी सन बिया उस्ताद जी ठीक है फिट है क्या हाल है ठीक है ये सामने जो ट्रालियां भरे दू तले भरियां खड़ी एक भरी खड़ी है मतलब फस गई है लगते मेरे को नहीं चढ़ सकती पी जोर लवाया तो है मेरे ख्याल गड्डी ना आओ क्या हाल से ठीक है वे तो आज तस्वीर बेच आ गई है क्या हाल से ठीक है कैन तो तुम मिट्टी क्या है अच्छा अच्छा मेरे को लगता है फंस गई चिकन और इटे हुए फंस गई है नाल बत्ती बजे रेत कड़े ने बोलते लोड चेक न सकती कुछ छिक्की पेन बिया ट्रैक्टर ला दे नाल बिया सही ठीक है वे फिट वे बहुत मुश्किल है रेत भरना ये ना सामने को खड़ी जाओ भरी सी वो छोड़ते आसी ना वाले वापसी वाल भरे सी वो अच्छा वीवर और ट्राली जी रेत भरी हुई है वो चढ़ाते और ट्रैक्टर वलिया आते दूजी ट्राली लड़े तो अब दिखे सारा कुछ ये हम डिटे वे और ट्राली जी भरी हुई है उसे छोड़ते वापसी वलिया आते ये दूजी भरे सी वाली मेरे को लगता ही कोई वाल चिकना पोसी मेरे को लगता डिटे वे हम छोड़ है ट्राली को जी फुल भरी हुई है ये मिट्टी वाल चाहिए आते खड्डे छड्डे लागे ना तले डिटे खड्डे छड्डे लागे मिट्टी छोटी छोटी बराबर कर दिलो हाँ ये देखो ये लड़ हिना लोड थी ट्राली दे ट्राई लोड थी तो वो दिखे ना पैना वो दिखे ना सारा को किवें मुश्किल है काम ये दरिया दो तो रेत चंदे पेन ट्राले दे विच भरे दे पेन ते वाले लोग जिवें काम वगैरह करवांदे अपने घरें दे वालू थुने को देन बहुत मुश्किल है मेहनत है देखे रास्ता जरिए सैट करदा पे खड्डे लागे ना जोर लवाया सी गड्डी दा
चौक नज़ीर वाला जी सही किथों दे तुसा भजन चौक नज़ीर वाले तो सही चौक नज़ीर वाल दे या। ए तोड़ा अपनी मड्डी सेटिंग है सेट है सारा माशाल्लाह माशाल्लाह या। अल्लाह अल्लाह क्या नाम है तुम्हारे अब्दुल रशीद अब्दुल रशीद। करावना होवे जायज करेंदे हैं ठीक है बिल्कुल मुनासिब करेंदे हैं अच्छा गरीब सही। बात तावन करदा करेंदे क्या ट्राली दे किराए गड्डी है रेत दा ए सटे ने कने 1250 नाल अच्छा जा। लोड कर तोड़ घर तोड़ का के तोड़ ने घर सटे से चक्कर दे पैसे 1200 रुपया 1250 1250 जा। अच्छा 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 मुश्किल है रेत चंदे खने हाँ जी जी मैं गालो डिटम गड़ी फस गई डिटे वे एक खड्डे लग गए सारे भाई खड़े मेहनत कितनी खड़े हूं ਹੁਣ ਵੇਂਦਾ ਵੇ ਉਹ ਦੂਜੀ ਟਰਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਖੜੀ ਉਹ ਭਰੇ ਸੀ ਤੱਕ ਦਿਖੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੱਕ ਦਿਖੇ ਨੇ ਇਹ ਦਰਿਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿੱਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਟਰਾਲੀ ਮੇਰੀ ਭਰੇ ਨੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹੁਣ ਲੈਣਾ ਪਿਆ ਗੱਡੀ ਨੂੰ तो दिखे हुए थे ये लड़े ना पे लोड करना पे तो दिखे ना पे ये लोड सी पेट्रोल के विच ये वे छोड़े ना सारा पे ये आ गई ये तरीका कार ट्राली लोड करने का मशीन नाल कितना फॉल थी मैंने साजी कितनी टापे ओवन फॉल थी मैंने कितनी फॉल थी वे टापे कितनी ओवन बहुत ही मुश्किल है गड्डी अक्सर इधर फंस हुए रहे थे निकल जाने आज धुंध वगैरह झाड़े उत्ते सूरज है ना निठे हुए उत्ते सारा धुंध झाड़ बड़ा खड़े चढ़ गए उत्ते ये हुण चाहिए आंदे
सारे एक का 10 का तो आया था फुल थी ये ट्राली क्या तो एक सटे थी मेरे को लगते क्या तो सटे नहीं सटे सी है। वापस आना था। फॉल थी गया उस्ताद जी, फॉल थी गए। हाँ जी फॉल थी गई है। कितनी आ गए तकरीबन मैं कहने की कितनी आ गए तकरीबन 5-6 आवेदन 5 पाकड़ फॉल थी ट्रॉली। रेत है ना वो थोड़े पेने पे मिट्टी होती ना वो फॉल करने हैं दसेंदा पे। अच्छा अच्छा उस्ताद फॉल साल में गुलाम नहीं वो उस्ताद स्टार्ट करना पे कार स्टार्ट ए ड्राइवर है जेड़ा गड्डी चलाना है भरेंदा खड़ा है। क्या हाल है भाईजान? ठीक है। क्या नाम है तेरे? सदीक जी सदीक। या अच्छा अच्छा क्या पैसे गिनते हुए गड्डी में? लोडिंग 400 रुपए। अच्छा लोडिंग थोड़ी में माशाल्लाह अच्छी ड्राइविंग करना पे भाईजान। ठीक है ना तू जाए भाईजान और ट्राली भरी गई वेंदी पई है। ठीक है भाई देखो हम वेंदी है या फसदी है क्या थी ने नाल तो आपको दिखे ने देखो वो भी पहली ट्राली तो फंस गई है। ये पता नहीं क्या करनी है, ये फंस गई है लगते पिस्ता वाले पिस्ते राजी रेत है ना रोबे। हाँ फंस गई है ट्राली ये भी मेरे को लगता है। देखो या गड्डी नाल छिके नहीं या देखो इवें निकलती है क्या बढ़ दे तो दिखे ने सारा कुछ। जी गड्डी भरी सी वो खड़ी है सामने स्टार्ट सही। सारी जोर न लवा गड्डी फंस थी गड्डी बांधी पियो साजी। और मेरे को लगता है गड्डी छिकी आने उन्हें जोर लवेंदा जी मेरे गड्डी तले टायर डिग बह के तले और बह के जोर लवेंदा फिर टायर बांधा पे तले। ये चलो मिट्टी कड़े ने मेरा को मिट्टी है ना और गड्डी गिद्दी आंदे फंस गई है मेरे को लगते शादी फंस गए थी नाल आवाज और आवाज ये छिक्कियां ट्रैक्टर जोर लवेंदा देखो क्या पड़ गया। बड़ा व्यूअर बहुत मुश्किल है ट्रालियाँ
दरिया तो लोड करें और इलाके जितना लोग काम शाम थी ना पे लोग लोग मनोरंजन वाले फाते देने बहुत मुश्किल है लगन कितना मेहनत ही नहीं पे बहुत देखो वाल साइड थी कि जोर लगाया गड्डी का क्या आगू बस में ये सी हूँ नहीं निकली पिछू जोर लाया गड्डी उन्हें जंजीर ला के गड्डी अगू छिके सी ट्राली को फस गई कम खराब थी गए हूँ ट्रैक्टर आंदा जिठे वे पिछू तो जोर लाया मगर नहीं निकली हूँ वालो अगू जोर लगाना अगू जंजीर बात के ना वालो अगू छिके सी वाली तकरीबन निकली ये गड्डी आ गई बधाने पे ये लेने पे नंदी है और निकल गई गड्डी पीछे पे पहले वाली गड्डी में निकली है हूँ निकल वी दूजी गड्डी आई पहले वाली गड्डी फस गई आई हूँ वी पई है हो गई छिकी वे दूजी गड्डी ये अगू वेंदा पे गड्डी छिकी वे चढ़ गई होता है ये वही रल दरिया है ना दरिया आगे सुक तो उतू चेंदे खड़े हूँ ठीक है हूँ जंजीर खुले सन जंजीर खोल के गया गड्डी वाला हूँ ये चेक ये बार वापस वेसी तो दूजी ट्राली खाली आ सी तो भरे सन अच्छा व्यूअर मेरी वीडियो अगर तो पसंद आए हुए लाइक कर दे शेयर कर दे और वीडियो पूरी दिखाए खुदा हाफिज़।